Hello all, my name is Harin Satpathy, Faculty of Science from Goodluck Institute. And as in the last video we discussed that how DNA is packaged in a nucleus of a cell. So how come this DNA becomes the genetic material? How do we know that? So there are certain experiments which were done and these are the proofs given to the world that yes, genetic material is DNA, that is deoxyribonucleic acid, in all the organisms. So I will be dividing this video in two parts. First of all, there are experiments called Griffith's experiment. Then we have experiment of Avery, MacLeod and McCarty, their experiment. Then I have the experiment of Hershey and Chase experiment. And based on these three experiments, we will be discussing about the properties of a genetic material. In this video, I will be covering the two experiments of these first two, and in the next video, I will be covering these two topics. So, the first experiment which was done to prove that yes, DNA is the genetic material in all the organisms, Griffith's experiment of transforming principle is one of the first initiative which was taken in the light of discovering DNA. The pehla experiment kiya gaya Griffith ke dwara, jisko 1928 mein kiya gaya tha, and it was conducted by Frederick Griffith. He was the one jinhone ek tarike se starting ki thi DNA ki discovery ke liye, that yes, it is the genetic material. Then what he did was he took a bacterium called as Streptococcus pneumoniae. He took this bacterium species, that is Streptococcus pneumoniae, which is responsible for causing pneumonia. Pneumonia ek disease hai jo organism mein पाई जाती है, मैमल्स में पाई जाती है, और स्पेशली इन हायर एनिमल्स. सो ही सॉ दैट देयर आर टू टाइप्स ऑफ कॉलोनीज फॉर्म्ड बाय दिस बैक्टीरियम. कॉलोनीज आर, जब हम एक बैक्टीरिया को ग्रो करते हैं तो हमें प्लेट्स पे, पेट्री प्लेट्स पर हमें कॉलोनीज दिखती हैं, बैक्टीरियल कॉलोनीज, उनकी ग्रोथ की कॉलोनीज दिखती हैं, उनको हम बैक्टीरियल कॉलोनीज भी बोलते हैं. सो ही सॉ दैट देयर आर टू टाइप्स ऑफ कॉलोनीज formed by this bacterium. One colony was called as rough colony and another one was called as smooth colony. Why we calling it as rough is because these kind of colonies do not have a mucus layer around the cells. Around the cells, that is around the bacterial cells, whereas in smooth colonies they consist of a mucus layer. So is mucus layer ki wajah se jo bacterial cell ki colonies thi wo smooth aur shiny dikhai de rahi thi. In this mucus is a polysaccharide, aur is म्यूकस लेयर का बहुत अच्छा फायदा होता है इन बैक्टीरियाज को, विच मेक्स देम दीज बैक्टीरिया विद स्मूथ कॉलोनीज एज विरुलेंट स्पीशीज. व्हाट इज विरुलेंट? विरुलेंट मीन्स ये बहुत ज्यादा ताकतवर होती हैं, डिजीज कॉजिंग कैपेबिलिटी इनकी ज्यादा हो जाती है, और अगर इनकी अगेंस्ट हम इनके अगेंस्ट अगर हम मेडिसिन लेते हैं तो वो रेजिस्टेंट हो जाते हैं उनकी तरफ. दे आर नॉट इजीली डाइड, दे आर नॉट इजीली किल्ड, वेयर एज रफ कॉलोनीज आर रेफर्ड टू एज नॉन विरुलेंट
स्पीशीज और स्ट्रेन. व्हाई वी आर कॉलिंग इट एज स्ट्रेन, बिकॉज हर बैक्टीरिया के दो तरीके के अगर बन रहे हैं, सो वी आर कॉलिंग इट एज नॉट स्पीशीज बट स्ट्रेन. सो बेस्ड ऑन दिस ही कंडक्टेड हिज एक्सपेरिमेंट विद हीट किल्ड बैक्टीरिया एंड नॉन हीट किल्ड बैक्टीरिया. सो लेट्स सी दैट. सो एज वी सॉ दैट रफ स्ट्रेन ऑफ बैक्टीरिया is not able to cause disease, whereas a S strain of the bacteria, same Streptococcus pneumoniae bacteria, it was able to cause the disease. So what he did, he injected these two strains separately in his experimental setup, which is mice. That is माउस के ऊपर उन्होंने इस स्ट्रेन को इंजेक्ट किया और देखा कि क्या रिजल्ट्स आते हैं. सो व्हाट ही डिड वाज, उन्होंने सबसे पहले आर स्ट्रेन को इंजेक्ट इन माइस एंड क्या रिजल्ट देखा उन्होंने. उन्होंने देखा दैट माइस इज अलाइव. माउस जिंदा है, उसको निमोनिया नहीं हुआ है. देन इन एस स्ट्रेन व्हेन ही डिड दैट, He injected in mice and he saw that ki mice is dead. Usko disease hua aur us wajah se wo mar gaya. Isi cheez ko unhone ab kya kiya, he heat killed the bacteria. Heat ki wajah se bacteria's ka structure kharab ho jata hai and they die. So what he did was, unhone heat killed R strain liya और उसको इंजेक्ट किया इन माइस और उन्होंने देखा कि डिजीज, माइस इज अलाइव. क्योंकि बैक्टीरिया इज नॉट फंक्शनल. सिमिलरली उन्होंने हीट किल्ड एस स्ट्रेन लिया. अब उन्होंने जो विरुलेंट स्पीशीज है, ही किल्ड दैट स्ट्रेन एंड ही सॉ इंजेक्टेड द माइस एंड ही सॉ दैट माइस इज अलाइव. माउस जिंदा है क्योंकि हीट किल्ड से स्ट्रेन मर गया है. देन उन्होंने नेक्स्ट सेटअप में क्या किया, सो ही टुक हीट किल्ड एस स्ट्रेन एंड ही टुक लाइव आर स्ट्रेन. यहां पे इस केस में एस स्ट्रेन को हीट किल्ड रखा गया, यानी विरुलेंट स्ट्रेन को मार दिया गया है और हमने नॉन विरुलेंट स्ट्रेन को जिंदा रखा है और दोनों को मिक्स करके हमने जब इंजेक्ट किया तो हमने देखा दैट माइस हैज डाइड. सो हाउ कम दिस इज पॉसिबल कि जो डिजीज करने वाली स्ट्रेन है, जो डिजीज कॉज करने वाला स्पीशीज है, हमने उसे तो मार दिया और जो नॉन डिजीज कॉजिंग स्ट्रेन है वो हमने नॉट हीट किल्ड रखा, उसको हमने कुछ नहीं किया, इट इज नॉट हीट किल्ड. सो हाउ स्टिल ऑल्सो द माइस डाइड, अकॉर्डिंग टू दिस एक्सपेरिमेंट आर स्ट्रेन लाइव है तो डिजीज नहीं होनी चाहिए, बट यहाँ पर डिजीज हुई है. सो वॉट ही कंक्लूडेड दैट एंड इसके बाद उन्होंने क्या किया, ही टुक आउट लाइव सेल्स. सो व्हाट ही डिड, सो आफ्टर कंडक्टिंग हिज एक्सपेरिमेंट्स व्हाट ही डिड वाज, ही टुक आउट द डेड माइस. जो माइस लास्ट केस में मर गया था वो डेड माइस को इन्होंने लेकर, ही एग्जामिन्ड दैट एंड फाउंड लाइव एस स्ट्रेन सेल्स. सो हाउ कम दिस इज पॉसिबल, हमने तो एस स्ट्रेन को हीट किल्ड कर दिया था और लाइव आर सेल्स थे. सो कायदे से हमें माइस के अंदर से वी शुड हैव गॉट लाइव आर सेल्स, बट वी आर गेटिंग लाइव एस सेल्स. सो फ्रॉम दिस ही कंक्लूडेड दैट एस स्ट्रेन हैज समथिंग. ही डिडंट नेम दैट समथिंग, ही सेड दैट S strain has something which is called as transforming principle, transforming material, you can say that. He has something, the S strain had something transforming material which converted the R strains into S strains. So, उन्होंने इस चीज से कहा कि एस स्ट्रेन के पास कुछ ऐसी ट्रांसफॉर्मिंग मटेरियल थी, कुछ ऐसा मटेरियल समथिंग था, दैट समथिंग आई एम कोटिंग इट इन कोट्स, सो कुछ ऐसा समथिंग था जिसने लाइव आर सेल्स को एस सेल्स में कन्वर्ट कर दिया. सो व्हाट इट डिड वाज दैट समथिंग ट्रांसफॉर्मिंग
this transforming material converted non-virulent strain into virulent ones. Yani ab our cells ke andar disease cause karne ki shakti aayi, and this is because of S cells. So this is the experiment, this is the Griffith's experiment of transforming principle, and he could not find out, उनको ये नहीं पता चल पाया कि ये transforming principle का chemical nature क्या है, ये क्या है, वो ये पता नहीं लगा पाए. So what he did was, now I am coming to the next experiment. So the next experiment is about was conducted by Avery, MacLeod and McCarty. So what happened, as I told you in the initial experiment, that Griffith ने सिर्फ transforming principle बताकर experiment छोड़ दिया. He could not find out that what is the actually biomolecule, what is the main material which is acting as this transforming principle. So उनके ही experiment को further carry forward किया इन तीन scientists ने, that is Avery, Oswald Avery, MacLeod and McCarty. They conducted their experiment in 1933 to 1944. तो उन्होंने क्या किया, जो heat killed mice था उस केस में, जो डेड माइस था जिसके अंदर हीट किल्ड एस स्ट्रेन और अलाइव आर स्ट्रेन था, उन्होंने उस वाले माइस में से, उन्होंने उस सेल्स में से, लाइव सेल्स में से, जो लाइव हमें एस सेल्स मिले थे, सो ही दे फिल्टर्ड आउट द बायोमोलिक्यूल्स एंड दे फिल्टर्ड आउट डीएनए, दे फाउंड आउट आरएनए एंड देन दे फाउंड आउट प्रोटीन्स. यही तीन तरीके के मटेरियल्स और बायोमोलिक्यूल्स प्ले इम्पॉर्टेंट रोल इन आवर बॉडी. सो उन्होंने क्या किया, दे एडेड एंजाइम्स, एंड विच आर दीज एंजाइम्स आर डिग्रेडिंग एंजाइम्स. सो उन्होंने डिग्रेडिंग एंजाइम्स लिए और इन डिग्रेडिंग एंजाइम्स को इन प्यूरिफाइड बायोमोलिक्यूल्स या इन प्यूरिफाइड केमिकल्स के इन प्यूरिफाइड बायोमोलिक्यूल्स के अंदर डालकर चेक किया दैट वेदर द डिजीज इज कॉजिंग और नॉट, वेदर द माइस इज डाइंग और नॉट. सो व्हाट दे डिड इज, फर्स्ट ऑफ ऑल पहले केस में प्रोटीन्स में, टू चेक दैट वेदर प्रोटीन इज एक्टिंग एज अ ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल और नॉट, दे डिड एड प्रोटीएज टू इट. प्रोटीएज इज एन एंजाइम व्हिच किल्स proteins, और उन्होंने देखा that mice is dying. इस केस में माइस मरा जब हमने सेम वो लास्ट ग्रिफिथ का एक्सपेरिमेंट रिपीट किया. देन व्हाट दे डिड इज, आरएनए में उन्होंने डाला आरएनएज एंड दे अगेन डिड द एक्सपेरिमेंट और उन्होंने देखा दैट माइस अगेन डाइड. वेयर एज जब उन्होंने डीएनए में डीएनएज डाला तो माइस वॉज अलाइव. सो इस स्टेप से उनको क्लियर हो गया कि जब हमने डीएनए को तोड़ दिया, सो डीएनए वॉज समथिंग विच वॉज नॉट एबल टू ट्रांसफॉर्म द सेल्स अगेन, और यहां से हमें इस डीएनए की वजह से हमारा एस स्ट्रेन आर स्ट्रेन को विरुलेंट में नहीं बदल पाया. सो दीज थ्री साइंटिस्ट वर द फर्स्ट वन हु कंक्लूडेड दैट डीएनए is the genetic material. उन्होंने they were the first one जिन्होंने ये prove कर दिया, जिन्होंने ये बताया कि Griffith का उस experiment से अगर हम continue करते हैं, and we found out that DNA is the genetic material. But they could not prove it. दुनिया को वो prove नहीं कर पाए, and that is why there were many biologists who were not convinced by their idea that yes, DNA is the genetic material. So further experiments which was conducted, and we will be covering those in the next video. Thank you.